तो दोस्तों आप लोग बताना ये बॉलर जर्क मार रहे हैं या नहीं। हमारे हिसाब से तो लग रहा है कि ये जर्क मार रहे हैं। कलाई का पूरा प्रयोग लिए जा रहे हैं, बीच में पूरी कलाई को मोड़ रहे हैं। हर बार कलाई का प्रयोग किया जा रहा है। बॉल को ऐसे घिस रहे हैं जैसे ये कहाँ का बहुत ही बड़ा बॉलर होगा। वो तो शुक्र है कि हम खेल नहीं रहे हैं, नहीं तो अब तक इस पे 5 बॉलों में 6 छक्के मार दिए थे। क्या छोड़ते हैं, नहीं धोनी नहीं बढ़िया।